छोटी सी चिड़िया पेड़ पर रहती थी। वो रोज सुबह मेहनत करती थी। हर सुबह वह जल्दी उठती, तिनके इकट्ठा करती और अपना घोंसला बनाती। मेहनत करते हुए वह बहुत खुश रहती थी। एक दिन तेज हवा और बारिश आई। आलसी पक्षियों के घोंसले टूट गए, लेकिन मेहनती चिड़िया का घोंसला सुरक्षित रहा। बच्चों, याद रखो, मेहनत करने वालों को हमेशा अच्छा फल मिलता है।